दोस्तों, वेलकम टू लाइफ विद मोइनिका। क्या आप पीछे देख रहे हो? आपको अंटार्कटिका लग रहा है क्या? नहीं, मैं बॉस्टन में हूँ। बॉस्टन इतना खूबसूरत हो चुका है इस समय, हर जगह सफेद चादर से ढका हुआ है। मेरे पीछे आप देख सकते हो, इतनी सुंदरता, बहुत बड़ी, बहुत ज्यादा सुंदरता है। स्टेट ऑफ इमरजेंसी हो चुकी है घोषित यहाँ पर। कई जगह लाइट भी जा चुकी है और कुछ गाड़ियां भी फंस चुकी हैं। वैसे तो पहले ही अनाउंस हो जाता है कि आप बाहर ना निकलें, लेकिन अगर आप बाहर हैं तो वो ऑलरेडी गाड़ियां फंस चुकी हैं। कंडीशन बहुत खराब है, जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हो। लेकिन ये सुंदर बहुत होती है, हर जगह सफेद चद्दर, बहुत सुंदर लगता है। सफेद सुंदरता अगर आपको देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, भूलना मत, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस बहुत डालने वाला हूँ। ये जो सुंदरता होती है ये हर जगह नहीं मिलती दोस्तों। ये बॉस्टन की बहुत खास सुंदरता है, इसलिए सब्सक्राइब कर लो, बने रहना मेरे साथ।